बस्तर डायरी, बस्तर से एक और रचना मेघ भैया के द्वारा लिखी गई, मैं जिसे अपनी आवाज़ देता हूँ फिर से। ये उन दिनों की बात थी, ये एक टाइटल है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये 90 के दिनों की बात है, वो नवंबर दिसंबर की बात है। ठंडी चादर ओढ़े खलियान था, शीत में डूबी सड़क थी, कड़कड़ाती दांत कपाती रात थी। मैं भी उस खलियान का हिस्सा था। साथ रात भर अलाव था, मिट्टी की हांडी थी, साथ में नमक की पुड़िया थी। पलास के दोने और पत्ते थे, टमाटर की चटनी थी और बैलों की घंटी थी। खिचड़ी का गुरतुर स्वाद होता और चटक तीखा चटनी होता। अलाव के करीब बैलों का ठहराव होता, धीरे से कुछ देर अपना भी हराम होता। रात बेलन से सजे होते, सुबह कोठियों में धान होती। ये उन दिनों की बात है। बचपन और बचपना था, बैलों संग बेलन में बैठने का शौक होता। रात भर बाबा की अलाव और चोंगी, खुली चांदनी में बादल बन धुएं उड़ाते। चीनी मिट्टी के कप में काली चाय होती, हमारे भाग की यह सुबह और शाम होती। खलियानों में धानों के कूप होते, कूपों के बीच अपना बसेरा होता। दिन में खेल खिलौने होते, रात में बाबा का डेरा होता। माँ की रोज रात पुकार होती, हमें बूढ़ों की संगत में मीठी हर बात लगती। क्या रातें थी उन खलियानों की, ये सन 95-96 की बात है। आज ख्याल सा आ गया, वो यादें थी बचपन की। आज न बेलन है न बैल है, खलियानों को लील गया ट्रैक्टर है। खेतों में आ गया जमाना थ्रेसर है। अब गुनगुनाते गीतों से सुन पड़े खेत हैं। गुंज है आधुनिकता की, धड़ धड़ करती मशीनरी सामानों की। तेजी से छूटा वो काल भी क्या काल था, जो अब पीढ़ी को दिखाने में कुछ बचा ही नहीं। दोस्तों, ये मेरी कविता थी जिसका शीर्षक था ये उन दिनों की बात है, जिसे अपने स्वर से और अपनी आवाज़ से संवारा विवेक साहू ने। साथियों, मेरे अन्य और भी रचनाएं हैं जो कुछ दिनों में ऑडियो विजुअल रूप में आपके समक्ष मैं प्रस्तुत करूंगा। आपको अगर ये वीडियो ऑडियो विजुअल फॉर्म पसंद आए तो आपसे आग्रह है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने विचार कमेंट और लाइक के माध्यम से बताएं कि यह रचनाएं आपको कैसी लगी। मुझे आपके प्रतिक्रिया का इंतज़ार रहेगा ताकि मैं प्रयास कर सकूं कि मेरी जो पुरानी और वर्तमान अच्छी रचनाएं हैं जिनको हम ऑडियो विजुअल रूप में आप लोगों के समक्ष ला सकें। मैं मेघ प्रकाश शेरपा, दंडक ब्लॉकबस्तर से आपसे विदा लेता हूँ। धन्यवाद।